हकीम साहब, मौसम चेंज हो रहा है और जब मौसम चेंज होता है फ्लू और नज़ला ज़ुकाम जो है ये आम हो जाता है। खांसी आ रही है या ज़ुकाम हो गया है तो उसके लिए घरेलू उपाय क्या किया जा सकता है? गले में केरा रेशा गिरता है, बंदा बात कर रहा होता है तो बार बार वो थूकता है, थूक फेंकता है तो बलगम बाहर निकलती है, गले में खराश होती है। एक खांसी हमें लगती है जब मौसम चेंज हो रहा होता है, काली खांसी होती है। के हवाले से थोड़ा सा बता दें कि काली खांसी और दूसरी में क्या फ़र्क होता है और इसका इलाज किस तरह से किया जा सकता है? अस्सलाम वालेकुम, फिटनेस प्लानट पे खुशामदीद। मैं हूं मसूद रज़ा और आप देख रहे हैं हमारी हेल्थ टॉक। और आपको पता है कि इस पॉडकास्ट में हम बात करते हैं हेल्थ और फिटनेस की। और आज फिर हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर हकीम तसव्वुर साहब। उनसे हम जानेंगे आज एक और बीमारी का इलाज। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हकीम साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती टाइम हमें दिया। हमारी जो पहली एपिसोड थी वो नाज़रीन ने बहुत पसंद की और बड़ी फरमाइश की जा रही थी कि आपको हम एक दफ़ा फिर अपने प्रोग्राम में मदऊ करें। तो हमारे कुछ नाज़रीन जो हमें कमेंट सेक्शन में मैसेजेस कर रहे थे, उनकी 2-3 सवालात थे जिनको मैं चाह रहा हूँ कि आज आप एड्रेस कर दें। पहला ये था कि हकीम साहब से पूछें कि बलगम और रेशा बहुत आता है, उसकी वजह क्या होती है और उसका इलाज क्या होता है? देखें जी, जो बलगम और रेशा है इसकी तो बहुत सारी वजूहात हैं। वो तो मरीज़ हमारे सामने आए तो हर जो मरीज़ की जो हिस्ट्री है वो मुख्तलिफ होती है, लेकिन जो कॉमन ये वायरल डिजीज़ है और ये ज़्यादातर जो है ना वो ठंडी अशिया इस्तेमाल करने से होती है, खट्टी मीठी चीज़ें खाने से होती है, या कई मरीज़ों को डस्ट एलर्जी होती है, गर्दो गुबार से भी ये नज़ला ज़ुकाम खांसी हो जाता है। तो ये इसकी वजूहात। हकीम साहब, मौसम चेंज हो रहा है और जब मौसम चेंज होता है तो ये फ्लू और नज़ला ज़ुकाम जो है ये आम हो जाता है। तो अगर किसी को घर में फ्लू हो गया है या खांसी आ रही है या ज़ुकाम हो गया है तो उसके लिए घरेलू उपाय क्या किया जा सकता है? देखिए जी, ये जो आप घर में आपके किचन के अंदर ये चीज़ें मौजूद होंगी। अदरक आप ले लें, ताज़ा अदरक ले लें, 1 इंच का टुकड़ा अदरक का ले लें, उसके अंदर 1 चुटकी आप अजवाइन की डालें और 1 चुटकी सौंफ की डालें। इसका कावा बना के आप सुबह दोपहर शाम पीना शुरू कर दें तो इंशाल्लाह, मीठे की जगह इसमें शहद डाल सकते हैं, सुबह दोपहर शाम पीना शुरू कर दें, इंशाल्लाह पहले ही दिन जो आपका जो सालों से जो आपके जो बलगम रेशा जमा हुआ है आपके माथे पे, आपके जो गले में खराश होती है, आपकी कानों में खारिश होती है, तो इंशाल्लाह इस कावे के इस्तेमाल से सालों से जो बंद रेशा है इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा और आपकी खांसी मुश्किल तौर पे ठीक हो जाएगी। हकीम साहब, एक खांसी हमें लगती है जब मौसम चेंज हो रहा होता है, एक काली खांसी होती है। इसके हवाले से थोड़ा सा बता दें कि काली खांसी और दूसरी में क्या फ़र्क होता है और इसका इलाज किस तरह से किया जा सकता है? अच्छा, ये जो वेदर चेंज होने से या मौसमी खांसी से कहते हैं, ये तो मौसम के चेंज होने से होती है। जो आप काली खांसी की बात कर रहे हैं तो ये क्रॉनिक डिजीज़ है, यानी ये आपकी फेफड़ों के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है, जिससे आपकी जो सांस वाली नाली है वहाँ पे भी बलगम रेशा जमा हो जाता है, बंद हो जाता है, जिससे आपको सांस लेने में भी प्रॉब्लम होती है, आपको जो है ना गले में भी दर्द होती है और बलगम जो है ना वो कभी सफ़ेद रंग की आती है या कभी आपको पीले रंग की आती है, या खांसते खांसते आप बहुत सारे बच्चे उल्टी वॉमिट या क्या कर देते हैं, बलगम बाहर से मुंह से निकाल देते हैं। तो ऐसे मरीज़ों के लिए जो है ना जो बेहतरीन टोटका है इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे, जिससे ये काली खांसी मुश्किल तौर पे ठीक हो जाएगी। तो क्या नुस्खा है वो और घर में किस तरह से तैयार किया जा सकता है? देखिए जी, ऐसे जितने भी बच्चे हैं या बड़े हैं बूढ़े हैं जिनको काली खांसी है, ऐसी खांसी है जिससे सांस लेने से जो है ना सीटी की आवाज़ आती है, सांस लेने से तकलीफ़ होती है, या ऐसे बच्चे जो खांसते खांसते उल्टी कर देते हैं, बलगम को बाहर निकाल देते हैं, उसके लिए बेहतरीन जो नुस्खा है ना वो मुलट्ठी है। ये सदियों से आजमूदा है। मुलट्ठी आप किसी भी पंसार स्टोर से ले लें, सिर्फ ये अकेली ही काफ़ी है। मुलट्ठी ले लें, इसका तकरीबन कोई 2 इंच जितना टुकड़ा लें, इसको 1 कप पानी के अंदर अच्छी तरह उबालें, और जो पानी इसमें मीठा डालने की भी ज़रूरत नहीं होती क्योंकि मुलट्ठी मीठी होती है। तो ये सुबह दोपहर शाम बच्चे बूढ़े जवान इसको इस्तेमाल करना शुरू कर दें, इंशाल्लाह आपकी जो खांसी है जिसे आप काली खांसी कहते हैं इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। हकीम साहब, कुछ लोग खांस रहे होते हैं तो अचानक से बलगम आ जाती है, वैसे बलगम नहीं आ रही होती उनको, लेकिन वो क्या कहते हैं उसको, केरा कहते हैं? केरा कहते हैं। तो उसका क्या इलाज है? देखिए जी, उसका इलाज बहुत बेहतरीन है, जिसे पोस्ट नेज़ल ड्रिपिंग कहा जाता है, जिसमें गले में
केरा रेशा गिरता है, बंदा बात कर रहा होता है तो बार बार वो थूकता है, थूक फेंकता है तो बलगम बाहर निकलती है, गले में खराश होती है। ऐसे जितने भी मरीज़ हैं जिनको केरे का मसला है, उसके लिए बेहतरीन चीज़ है कि आप अदरक का कावा शहद से मीठा करके आप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आप जो है ना लिवंडर जो है ना, जिसको उस्तखदूस कहते हैं, उस्तखदूस का जो है ना आप ले लें, उसके अंदर काली मिर्च थोड़ी सी ऐड करें, उसकी शहद के अंदर मजून बना लें। ये मजून जो है सुबह दोपहर शाम आप खाना शुरू कर दें, इंशाल्लाह आपकी जो पोस्ट नेजल ड्रिपिंग है वो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। तो खुश्क खांसी और बलगमी खांसी, इसमें क्या फ़र्क होता है? सर, जो खुश्क खांसी है उसमें जो बलगम है या रेशा है वो खुश्क हो जाता है, खुश्क होके वो है ना आपकी सांस वाली नालियाँ वो बंद कर देता है, जिससे आप सांस लेते हैं तो सीटी की आवाज़ आती है, लेकिन आप खांसते हैं, दर्द होती है, जकड़न होती है, लेकिन बलगम बाहर नहीं निकलती। और जो बलगमी खांसी होती है उसके अंदर जो बलगम है वो नरम हो जाती है और बाहर निकलना शुरू हो जाती है। तो जो खुश्क खांसी होती है उसके लिए बेहतरीन जो चीज़ है ना वो अदरक का कावा है। अदरक का कावा शहद से मीठा करके आप सुबह दोपहर शाम ले, इंशाल्लाह आपकी जो खुश्क खांसी है या सांस लेने में आपको दुश्वारी होती है वो ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। और बलगमी खांसी के लिए? बलगमी खांसी के लिए आप जो मुलट्ठी का कावा आप सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बलगमी खांसी ठीक हो जाएगी। ठीक है हकीम साहब, दो आपने कावे बताए कि खुश्क खांसी के लिए आप अदरक का कावा यूज़ करें और दूसरे के लिए बलगमी खांसी के लिए मुलट्ठी का। इसके अलावा भी कोई और इसका इलाज मौजूद है? इसके अलावा ऐसे पेशेंट जिनका ब्लड प्रेशर लो होता है, बलगम जो है वो सफ़ेद कलर की आती है और बहुत कसरत से आती है, तो उसके लिए बड़ा बेहतरीन चीज़ है कि अजवाइन, कलौंजी और इसके साथ आप सौंफ डालें। अजवाइन, कलौंजी और सौंफ, और चौथी चीज़ दारचीनी। ये चार चीज़ों को आप कावा जो है ना वो चुटकी चुटकी डाल लें। चार चीज़ों का कावा सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह आपकी वो वाली बलगम जो सफ़ेद कलर की आती है और पेशेंट का जो है ना ब्लड प्रेशर भी लो होता है, जिसमें नकाहत कमज़ोरी होती है और खांसते खांसते जो है ना वो उल्टी भी कर देता है और जकड़न होती है, सीने में दर्द होती है, सर में दर्द होती है, तो इंशाल्लाह ये चार चीज़ों के कावे के इस्तेमाल से इंशाल्लाह उसकी तमाम अलामत ठीक हो जाएंगी और उसकी जो बलगम वाला है, रेशा आ रहा है, उसकी वजह से जो खांसी हो रही है वो भी ठीक हो जाएगी इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, आपने कीमती टाइम हमें दिया। नाज़रीन, जिस तरह से हकीम साहब ने आज हमें 3-4 नुस्खे बताए हैं जिनकी मदद से हम नज़ला, ज़ुकाम, फ्लू जो रूटीन वाला है, जो मौसम चेंज के साथ हो जाता है लोगों को, उसका भी इलाज कर सकते हैं। और इसके अलावा उन्होंने बताया कि जो बलगमी खांसी है किसी को, या खुश्क खांसी है, या सालों पुरानी कोई खांसी, किसी भी किस्म की खांसी है, तो उससे जो टोटके हकीम साहब ने बताए हैं इनसे इलाज मुमकिन है। तो आज की पॉडकास्ट से इजाज़त दीजिए, फिर हाजिर होंगे एक नई एपिसोड के साथ। अल्लाह ने के बाद।